थोड़ा तो उसको हो जाएगा। वही मैं कह रही तेज हो ज्यादा तो सीख पीछे जाएंगे। अपने आप हो जाएंगे पीछे को जब तेज होगी। कैसा लग रहा है अविष्का? कैसा लग रहा है आपको? हैं? आयांश कैसा लग रही है? पसीने लगते हैं मुझे। तार वो भी मुंह पे हाथ की जगह लग रही ना गरमदार हाथ में क्या मुंह को क्या कर रहे हो? ये प्लास्टिक है आप पकड़ लेंगे। गरमदार आयांश मुझे गरमदार। फनी चाहिए। तू बैठ जा पहले very nice। जरा सी तो है ये तो जरा सी जगह में ही आ जाएगी। स्पेस पूरा चाहिए होता है सर। इसे कमरा भी पूरा चाहिए एक अलग। मेरे को अलग कमरा चाहिए। ले खा ले मुंह पे। सही लग रहा है। चल गरम। अगर आप सो जाओ आप उठा बड़ी